चलो बच्चों, आज खिलौने ढूंढते हैं। ओ हो, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है? ओहो, ये है गाड़ी। एक गाड़ी है ये कैसे चलती है? ड्रर। और अगला खिलौना देखते हैं, अगला खिलौना क्या है, क्या है अगला खिलौना? ओहो, ये है छोटी सी ट्रेन। अगला खिलौना है छोटी सी ट्रेन। और अगला खिलौना क्या है? और ये है गाय। ये अगला खिलौना है गाय, ये चलती है। और अगला खिलौना, अगला खिलौना है एक ट्रैक्टर। पट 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 पट। और अगला खिलौना देखते हैं। अगला खिलौना है छोटी सी पुलिस की गाड़ी। ओ ये चलती हुई। और अगला खिलौना देखते हैं, ये क्या है? ओ नो, ये तो जेसीबी है, जेसीबी। ये ये जेसीबी चलती है, जेसीबी। और अगला खिलौना देखते हैं। ओहो, ये है छोटा सा बेबी, छोटा सा बेबी, दूध पीता हुआ बेबी। ये ओ वाओ। और अगला खिलौना देखते हैं। ये छोटा पप्पी हाउस, पप्पी हाउस, छोटा पप्पी हाउस। और अगला खिलौना, अगला खिलौना। ओहो, ये पंखा, ये हवा करता है। ये और अगला खिलौना देखते हैं। ओहो, ये है गुड़िया, ये है क्वीन, क्वीन। और अगला खिलौना, अगला खिलौना, अगला खिलौना, अगला खिलौना। ओहो, ये छोटी सी बंदूक। ओ वाओ। और अगला खिलौना है ये बड़ी बंदूक। ये और अगला खिलौना है, अगला खिलौना है। ओहो, चिड़िए, चुनमुन चिड़िए। ओहो, एक और चुनमुन चिड़िए। और अगला खिलौना है छोटी सी गेंद। ये वाओ।